अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम काशिफ ज़ीदा। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल काशिफ एग्रीकल्चर। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में मैं अर्ज़ करूँगा कि जो गंदम अब है मतलब गोभी की हालत में है और लास्ट पानी ले रही है, मतलब तीसरा पानी ज़्यादातर गंदम ले रही है जो पक्के वाट की ज़मीन है वहाँ पे, तो वहाँ पे आप पोटाश लाजमी इस्तेमाल करें, क्योंकि जिस गंदम को पोटाश लगी होती है उसको अगर ये हवा चलती है ज़्यादा या बारिश की वजह से इंशाल्लाह वो उसका नाड़ इतना मजबूत होता है कि वो गिरती नहीं है। इसलिए उसको लाजमी पोटाश इस्तेमाल करें। पोटाश से आपकी जो है एवरेज में इजाफ़ा होता है और आपका जो नाड़ है वो भी मजबूत होता है। एवरेज में तकरीबन 8 से 10 मन की एवरेज में इजाफ़ा होता है अगर आप पोटाश इस्तेमाल करते हैं तो। अगर आप वैसे पोटाश नहीं लगा रहे तो एवरेज आपकी कम आएगी। पोटाश क्योंकि बहुत लाजमी हो चुकी है, अब हर फसल को पोटाश लगाते हैं लोग। आप भी ज़्यादातर लोग मतलब इस बात का तजर्बा कर चुके हैं कि पोटाश से जो एवरेज हमारी है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा होता है। अगर आप नीचे पोटाश फ्लड नहीं कर सके तो इसके ऊपर आप पोटाश का स्प्रे लाजमी करें, और इस वक्त आप पोटाश के साथ अमानो एसिड भी लाजमी मिलाएं अगर आप ऊपर स्प्रे कर रहे हैं तो। क्योंकि ये आपने इस बार देखा है कि सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ी है, धूप निकली नहीं है, जिसकी वजह से हमारा जो सिट्टा है वो खाली निकल रहे हैं जो निकले हैं पहले। तो इसलिए वो अमानो एसिड साथ में लाजमी मिलाएं। अमानो एसिड और पोटाश का जो पोटाश लिक्विड है वो मतलब स्वाद एग्रो की तो है 10-10-40, ये स्पीड फॉल के नाम से है, स्पीड फॉल के। और एक इनकी और पोटाश है जो लिक्विड है, मतलब 25-50 है, वो उसका नाम है न्यूट्रेशिया PK। मतलब उसमें 25% फास्फोरस है, 50% जो है पोटाश है। अगर आप वो भी एक बार इस्तेमाल कर लें तो इससे इंशाल्लाह आपकी एवरेज अच्छी आएगी। लेकिन जो नीचे वाली पोटाश होती है ना, उसका मुकाबला दूसरी पोटाश नहीं कर सकती। नीचे पोटाश जैसे सवात एग्रो की 13-2-43 है, 18-50 है, मतलब 18-51 है, मतलब 3-4 किस्म की इसकी पोटाश है। सवात एग्रो की मुख्तलिफ़ कंपनियों के पास पोटाश है, हर कंपनी के पास पोटाश है। लेकिन पोटाश आप अच्छी और मियारी किस्म की पोटाश लगानी चाहिए आपको। लेकिन पोटाश लगानी लाजमी है। अगर आप स्वाद की नहीं लगाते कोई और किसी भी कंपनी की लगानी ज़रूर है, क्योंकि इससे हमारी एवरेज में बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है। इसका पोटाश का जो हमारी फसल का दारोमदार होता है टोटल इसके पोटाश के ऊपर होता है। क्योंकि पोटाश से हमारी एवरेज जो है इन्हसार करती है कि इतनी एवरेज आनी है। पोटाश ही हमारी एवरेज का इन्हसार, मतलब उसकी एवरेज हमारी जो पोटाश से ही आती है। कोशिश करें कि नीचे फ्लड वाली पोटाश इस्तेमाल करें। अगर आप फ्लड वाली पोटाश इस्तेमाल नहीं कर रहे तो फिर इसका आप ऊपर पोटाश का लाजमी स्प्रे करें, उसके साथ अमानो एसिड मिलाएं जैसे आपको बताया है। तो दोस्तों आज की वीडियो का हमारा यही खुलासा था। आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।